गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। जल्दी चल भी ना उसमें वो है छेद कर रखा है आधी साइड को पहले साइड में। तो गाइस अभी हम पीछे की तरफ जा रहे हैं हमारे हाउस से, बिकॉज वहाँ पर कली वाली कुत्ती है, उसके आज फिर से पेट्रोल छिड़केंगे ताकि वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और हम भी कुछ धर्म का कार्य कर लें। तो देखो इतने महंगे भाव का पेट्रोल हम बेचारे एक कुत्ती के इलाज के लिए कर रहे हैं। तो आपको भी कुछ ऐसी सिचुएशन दिखे तो आप भी उसका सहयोग कर दें और जिससे कि मतलब हमारे जानवरों की और जान बच सके। तो चलो मिलते हैं आपको आगे की तरफ। तो गाइस अभी हम वापस जा रहे हैं बिकॉज वो कुत्ती यहाँ से भाग चुकी है, बाद में मिलेगी तब देखते हैं उसको। दूसरी एक बेड़े मरी थी। वीडियो बना रही अंधेरा तो नखरा है, सारा काम का अंधेरा तेरे बंड देर खाएगी। ब्लॉगिंग हो रही है, ब्लॉगिंग। पकड़ो इसको। तो अभी मेरा चार्जर ठीक हो रहा है जो कि आज टूट गया था, ये चार्जर मोबाइल का, बिकॉज इसे देव ठीक कर रहे हैं। ₹5 की फेविक्विक से भाई ने मौज ही कर दी हमारे लिए। लो भाई हाँ, ओनली फॉर ₹5। ओनली फॉर 5। बिल्कुल रेडी हो गया, देखो आपको कहीं से भी नहीं दिखा। फोटो खींचा है, फोटो खींचा है, सब्सक्राइब वाले वाला ट्रैक्टर चला ले बोले हेलो गाइस। जल्दी बताओ तो देख। तो फाइनली गाइस एडिटिंग कंप्लीट हो चुकी है, तो अब हम सोने की तैयारी करते हैं। अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आए तो इसको लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर